घर बनाने का खर्च अलग अलग अगर हम डिवाइड करें, सिविल काम में कितना खर्च पड़ेगा, फिनिशिंग काम में कितना खर्च पड़ेगा, उस चीज को लेंगे। क्योंकि आप लोग में से बहुत सारे लोग हमसे पूछ चुके हैं, सर अभी हमको बस सिविल का काम करवाना है, मतलब आरसीसी काम, ब्रिक वर्क, प्लास्टर करवा देना है, फिर बाद में जब पैसा आएगा तब फिनिशिंग काम करवाएंगे, तब कितना खर्च पड़ेगा। क्योंकि अभी तक जो मेरे चैनल पे वीडियो अवेलेबल है विथ फुल फिनिशिंग के साथ जो मैं रेट बताया, लेकिन आज मैं आपको सिविल का अलग रेट बताऊंगा, फिनिशिंग का अलग रेट बताऊंगा, जिससे क्या है कि आप मोटा मोटी अनुमान लगा सकते हैं कि अगर घर बना रहे हैं तो आपको कितना रुपया सिविल काम में खर्च पड़ेगा विथ मटेरियल प्लस लेबर कॉस्ट के साथ। तो यहां पे दो चीज हमने डिवाइड किया, एक सिविल एक फिनिशिंग। तो अब जरा देखिए, तो रेट, तो यहां पे हम रेट की बात करते हैं, क्या रेट पड़ेगा। पहला है सिविल। सिविल का काम का रेट जो आपका पड़ता है, सबसे लोएस्ट 900 रुपये से लेकर के आपका रेट जाएगा ये 1300 रुपया पर स्क्वायर फीट। हम यहाँ पे आपको एग्जांपल देके भी समझाएंगे कि भाई क्या डिफरेंस दोनों में आता है। तो सिविल काम में 900 से 1300 रुपये पर स्क्वायर फीट पड़ा। अगर हम बाद में चलेंगे फिनिशिंग, पहले हम एग्जांपल ले लेते हैं कि भाई क्या, अगर मेरे पास 1000 स्क्वायर फीट का एरिया है, सॉरी 1000 स्क्वायर फीट में हम लोग हाउस कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं, तब क्या पड़ेगा। अब जरा ध्यान दीजिएगा, अगर 1000 स्क्वायर फीट का के एरिया में घर बना रहे तो, और अगर हम इसकी लेंथ ब्रेथ की बात करें तो 25 फीट बाय 40 फीट एक एग्जांपल लेके चलते हैं, तो उसके हिसाब से कॉस्ट इन सिविल वर्क, सिविल काम में। अब सिविल वर्क में भी क्या क्या मैंने बताया, जरा ध्यान दीजिएगा कि इसमें फाउंडेशन काम होगा, फाउंडेशन हो गया, और आपका जो है जितने भी प्लिंथ बीम, कॉलम, रूफ प्लस बीम, ये आपका सब हो गया आरसीसी। आरसीसी काम प्लस ब्रिक एंड प्लास्टर, ये दोनों काम की बात कर लेते हैं, ठीक है। कॉस्ट इन सिविल वर्क, तो कितना एरिया मेरा 1000 स्क्वायर फीट इंटू, हम यहाँ पे एक लेके चलते हैं जो कॉस्ट इन सिविल 1200 स्क्वायर फीट, 900 से 1300 है, हम 1200 एक लेके चलते हैं, तो कितना हो गया 12 लाख ओनली ऑन सिविल वर्क। हुआ क्लियर कि नहीं होती, 12 लाख पड़ जाएगा आपका, 12 लाख ये किसमें, सिविल काम में। उम्मीद करते हैं यहां तक क्लियर हो गया होगा, कोई किसी को भी कोई भी तरह का कंफ्यूजन नहीं होगा। अब दूसरा, हम थोड़ा सा कलर चेंज कर देते हैं, दूसरा आपका है फिनिशिंग काम में। सबसे इंपॉर्टेंट चीज है फिनिशिंग में क्या पड़ेगा। तो फिनिशिंग की अगर हम बात करें तो इसका अगर रेट की बात करें, रेट आपका जो वेरी करेगा 700 रुपये से लेकर के आपका 1000 रुपया पर स्क्वायर फीट। हुआ क्लियर। मेरे पास क्या है, 1000 स्क्वायर फीट का हाउस है, ये आपको हम एस्टिमेशन बता रहे हैं, तो उसके हिसाब से फिनिशिंग में क्या क्या है। इसमें वर्क की अगर हम बात करें तो टाइल का काम, पेंट का काम, टाइल पेंट हो गया, वुड का लकड़ी का जितना काम है, खिड़की का भी काम हो गया, एमएस का लोहा का काम हो गया, और इसमें आपका प्लम्बिंग, इलेक्ट्रिक, ये सारा काम मिला करके हम इसको जो लेके चलते हैं
800 रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से। 700 से 1000 है, 800 लेकर चलते हैं, तो 1000 स्क्वायर फीट का मेरा घर है इंटू 800, कितना हो गया? 8 लाख आपको पड़ा। यहां तक तो क्लियर। 8 लाख आपको किसमें पड़ा? फिनिशिंग काम में। ठीक है, अब अगर हम टोटल की बात कर लेते, जरा ध्यान दीजिएगा। टोटल 12 लाख प्लस 8 लाख हो गया 20 लाख रुपया। 20 लाख कितना हो गया आपको घर बनाने में? तो यहां तो क्लियर हुए कि नहीं हुए? विथ मटेरियल में, जिसमें आपका लेबर चार्ज के साथ सिविल काम और फिनिशिंग काम में। तो घर बना रहे हैं तो कुछ जानकारी, ये सब चीज जो है ना छोटा मोटा जानकारी है जो कि हर किसी को आना चाहिए। और अगर हम इस रेंज की, विथ मटेरियल की अगर हम रेंज की बात कर लेते हैं, थोड़ा सा और भी जानकारी दे देता हूं मैं। जैसे क्या कहते हैं कि भाई कि ये विथ मटेरियल कितना खर्चा पड़ेगा, उस वीडियो में बताया हूं कि देखिए यहाँ पर रेंज क्या 900 से 1300 था ना, और ये था 700 से 1000। तो 9 7 कितना हो गया? 900 से 1300 की बात हम कर रहे हैं, तो 9 7 हो गया कितना? 1600। 1600 से लेकर के 1300 प्लस 1000 कितना हो गया? 2300। तो आप लोगों ने जरूर मेरा वीडियो में देखे होंगे कि अगर विथ मटेरियल घर बनाना हो तो उसका रेट रेंज होता है 1600 से 2300 रुपये पर स्क्वायर फीट होता है। और यहाँ पे जो रेंज से हम लेकर चले हैं, ये आपका 2000 पर स्क्वायर फीट के हिसाब से मैंने एग्जांपल लेकर चला है। तो उसी हिसाब से आपको ये रेट आपको यहाँ पे आया है 20 लाख रुपए 1000 स्क्वायर फीट का घर बनाने में। है ना दोस्तों जबरदस्त चीज। तो घर बना रहे हैं, और भी कुछ भी तरह का मन में क्वेश्चन है, शंका है, तो आप हमें आराम से जो है कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको घर का कंस्ट्रक्शन करवाना हो तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। राउरकेला उड़ीसा में हम लोग सर्विस दे रहे हैं। और साथ ही जो है अगर घर का नक्शा चाहिए तो ऑल ओवर इंडिया जहां भी है वहां सब जगह हम लोग प्रोवाइड करते हैं। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए जरूर इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, और खास करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि जैसे ही आप सब्सक्राइब करेंगे उसके बगल में बेल आइकन बन जाए, उसको क्लिक कर दीजिएगा। उससे बेनिफिट बस ये होता है, जब जब सिविल इंजीनियर दीपक कुमार को नया वीडियो आप लेके आएगा सबसे पहले आपके नोटिफिकेशन में देखेंगे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।